So good morning students. Till now we have done with the topic that is of the business. In our earlier videos we have done the topic of the business, its characteristics and what are the various objectives of the business. From today's video we are going to start with the second, that is what do you mean by profession and its characteristics. In this video only we will do what do you mean by employment and also its characteristics and the difference between the business, profession and employment. Yes students, myself Mr. Yogesh Daga, I am just here to say you that if you like my channel, do share and subscribe with your friends near and dear ones. I am there also on the Instagram page by the name of CA Yogesh Daga, that too in a small letter. So do follow me for getting the regular update. So here we are starting with the second topic, that is the profession. Now what do you mean by profession? Here on the screen, profession means a person with a specified skills, specialized skills, knowledge, training and professional education, renders services and in return receives fees is called a profession. In short students, अगर मैं बोलना चाहूँ, अगर मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट, अगर नहीं मैं तो हूँ ही चार्टर्ड अकाउंटेंट, मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ तो मेरे पास एक स्पेशलाइज्ड स्किल होगी रिलेटेड टू द अकाउंटेंसी, रिलेटेड टू द बिजनेस, सब तरह की होगी, उनके रिलेटेड नॉलेज भी होगा, मैंने ट्रेनिंग भी इसकी की हुई है और मेरा प्रोफेशनल एजुकेशन, मैंने आईसीआई के अंदर अपना सीए क्लियर किया है। ये सब सर्विस के ऊपर क्या है, मैं लोगों को अपनी स्किल और नॉलेज के ऊपर से लोगों को सर्विस देता हूँ एंड इसी सर्विस के रिटर्न में मैं उन लोगों से फीस चार्ज करता हूँ। इफ आई एम अ टीचर तो मैं टीचर रिलेटेड ट्रेनिंग पूरी की होगी और मैं बच्चों को पढ़ा रहा हूँ, रिटर्न में जो फीस ले रहा हूँ, मतलब मैं कौन हुआ, मैं प्रोफेशन हुआ, ये मेरा क्या है, ये मेरा बिजनेस है। दिस इज नोन एज प्रोफेशन। Okay, so profession means a person is having a specialized skills, knowledge, education, सब कुछ है और वो लोगों को अपनी सर्विस प्रोवाइड करता है और इन रिटर्न में वो अपनी फीस चार्ज करता है। That is called a profession. A professional has to obtain the membership of respective professional association. अगर मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ तो मुझे आईसीआई के अंदर अपनी मेंबरशिप लेनी पड़ेगी। मेंबरशिप लूंगा, वहां पे मैं आईसीआई के साथ में रजिस्टर्ड हो जाऊंगा। फिर कभी भी कोई आईसीआई की तरफ से कोई भी तरह का कोई प्रोविजंस होता है, रूल्स होता है, रेगुलेशंस होता है, सब कुछ मुझे ओबे करना पड़ेगा। ओबे मींस मुझे उसे फॉलो करना पड़ेगा। तो ये लाइन लिखी है नेक्स्ट में कि ही हैज टू ओबे द एस्टैब्लिश्ड कोड ऑफ कंडक्ट ऑफ एसोसिएशन। कोड ऑफ कंडक्ट का मतलब होता है रूल्स एंड रेगुलेशंस। तो मैं जिस इंस्टीट्यूशन के अंदर रजिस्टर्ड हूँ वो इंस्टीट्यूशन फिर जो भी बोलेगी मुझे उन सबको फॉलो करना भी पड़ेगा। तो अगर मैं प्रोफेशनल हूँ तो मुझे प्रोफेशनल की डिग्री कब पता चलेगी, जब मैं उस रजिस्टर्ड वो भी इंस्टीट्यूशन, उस इंस्टीट्यूशन के अंदर मैं रजिस्टर्ड हो जाऊंगा अपने आप को, तो मैं उस इंस्टीट्यूशन का मेंबर कहलाऊंगा। फिर मैं लोगों को अपनी सर्विस भी दे सकता हूँ एंड प्लस रिटर्न में मैं उनसे फीस भी चार्ज कर सकता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये सब लोग प्रोफेशनल है, डॉक्टर, फायर फाइटर्स, इंजीनियर्स, पुलिसमैन, कुक, प्रेस्ट, ये सब कोई लोग, ये सब कोई प्रोफेशनल है। वो लोग अपने अपने काम के अंदर एक्सपर्ट हैं और वो लोग लोगों को अपनी सर्विस प्रोवाइड करते हैं और रिटर्न में अपनी फीस चार्ज करते हैं। Okay, so this is known as profession. Now we are moving towards the next topic of this, that is what are the various characteristics of profession. So various characteristics of profession, all the profession's characteristics are there on the screen, so you can see on the screen. First one, a professional has to obtain the specialized knowledge, skill एंड प्रोफेशनल एजुकेशन। तो मैंने आपको कहा है अगर कोई भी तरह के आप प्रोफेशन में हो, उस प्रोफेशन का आपको स्पेसिफाइड नॉलेज लेना पड़ेगा, स्किल उसके रिलेटेड होनी चाहिए और उसके रिलेटेड का आपको एजुकेशन भी होना चाहिए। अगर मैं आपको अकाउंट्स पढ़ा रहा हूँ या ओसी पढ़ा रहा हूँ, विको पढ़ा रहा हूँ, तो मुझे इन सब चीजों के बारे में नॉलेज भी होना चाहिए, प्लस में उस चीज सबके अंदर में प्रोफेशनल भी होना चाहिए। अगर मैं प्रोफेशनल हूँगा तभी तो आप लोगों को सही से पढ़ा पाऊंगा। तो प्रोफेशनल का सबसे फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स ये होता है। सेकेंड कैरेक्टरिस्टिक्स, he charges fees for providing the services. Yes, nothing comes free, everything comes with a cost. तो मैं अगर अपनी कोई सर्विस प्रोवाइड करूं तो उसके रिलेटेड मैं फीस चार्ज करूंगा। However, the standard of fees varies as per the skill, knowledge and experience. देखो अगर आपको कोर्ट में केस लड़ना है और किसी भी वकील को चूज करोगे, अगर छोटे मोटे वकील को चूज करोगे तो उसकी फीस कम होगी, बट एकदम हाई, एकदम रिनाउंड वकील को, आप किसी को एडवोकेट को चूज करोगे तो उसकी फीस बहुत ही ज्यादा हाई होगी। तो स्टैंडर्ड ऑफ फीस वेरीज एज पर द स्किल, नॉलेज एंड एक्सपीरियंस के ऊपर से डिसाइड होती है। थर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स, द प्राइमरी ऑब्जेक्टिव ऑफ अ प्रोफेशनल इज टू रेंडर सर्विस। हमारा सबसे पहला प्रोफेशनल बंदों का सबसे पहला ऑब्जेक्टिव क्या होता है, टू रेंडर द सर्विस। जैसे बिजनेसमैन में सबसे पहला ऑब्जेक्टिव होता है प्रॉफिट कमाना,
हमारा सबसे पहला ऑब्जेक्टिव क्या होता है, सर्विस को दीजिए, आप लोगों को सर्विस दोगे, लोग आपको फीस देंगे, तो सर्विस बांटते रहो और रुपये लेते रहो। तो हमारा सबसे पहला ऑब्जेक्टिव यही होता है, टू रेंडर द सर्विस। ओके, नाउ फोर्थ वन, इट इज एन इंडिपेंडेंट एक्टिविटी फॉर अर्निंग। तो यस, हमारा प्रोफेशन कोई चीजों के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है, भूकंप आ जाए, बाढ़ आ जाए या लॉकडाउन हो जाए, हमारा जो प्रोफेशन है वो चलता ही रहेगा। ये एजुकेशन प्रोफेशन हमारा आप देख ही रहे हो, लॉकडाउन है फिर भी चल ही रहा है। सो इट्स एन इंडिपेंडेंट एक्टिविटी, मतलब है किसी के ऊपर भी डिपेंडेंट नहीं है, इंडिपेंडेंटली वर्क होती है फॉर अर्निंग। ओके, सो नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स, फिफ्थ, द प्रोफेशनल एक्टिविटी हैज नो रिलेशन विद प्रोडक्शन but it satisfy the personal and business needs. Yes, हमारा बिजनेस, हमारा जो प्रोफेशन है, इस प्रोफेशन के अंदर हमको ना कोई गुड्स बनाने पड़ते हैं, ना कोई गुड्स बेचने पड़ते हैं, ना हम कुछ चीज मैन्युफैक्चर करते हो, ना इनको सेल करते हैं। हमारा काम ये है कि जिन लोगों को हमारी सर्विस चाहिए, जिनको नीड है हमारी सर्विस, तो हम उन सब लोगों को सेटिस्फाई करते हैं। एग्जाम्पल देख सकते हो, a lawyer present a case in the court on the behalf of the client and in return charges fees. सही बात है, मैं कुछ बना नहीं रहा हूँ, ना मैं कुछ बेच रहा हूँ, मैं बस अपनी लोगों को मैं अपनी सर्विस दे रहा हूँ और इस सर्विस के रिटर्न में मैं उन लोगों से चार्ज कर रहा हूँ। ओके, सो आई हैव नो रिलेशन विद एनी टाइप ऑफ प्रोडक्शन ऑफ गुड्स और सर्विसेज। ओके, सिक्स्थ कैरेक्टरिस्टिक्स, it is essential to obey the code of conduct laid by the respective professional association. तो यस, अगर मैं सीए हूं तो मुझे आईसीएआई के अंदर जो भी कोड ऑफ कंडक्ट सेट किए उन सबको मुझे फॉलो करना पड़ेगा। अगर मैं डॉक्टर हूं तो मुझे डॉक्टर के जो भी रूल्स, मेडिकल जो आपके कोड ऑफ कंडक्ट उनको फॉलो करना पड़ेगा। अगर मैं लॉयर हूं तो मुझे बार काउंसिल की तरफ से जो भी डिसाइडेड है उनको फॉलो करना पड़ेगा। तो जो भी तरह का प्रोफेशनल, उसको जो भी अपना रिस्पेक्टिव प्रोफेशनल एसोसिएशन है उनके रूल्स और कोड ऑफ कंडक्ट्स को फॉलो करना पड़ेगा। ओके, एंड सेवंथ वन, मॉनिटरी रिटर्न रिमेन्स अनसर्टन इन प्रोफेशन। तो यस, ये भी एक है हमारा, ये लिमिटेशंस भी हो सकता है कि हमारा जो प्रोफेशन के अंदर जो रिटर्न मिलेगा वो आपका अनसर्टन है। जैसे बिजनेस के अंदर प्रॉफिट अनसर्टन है, वैसे प्रोफेशन के अंदर भी अनसर्टन है। जरूरी नहीं है कि हमें हर समय सर्विस मिलती रहे, कभी कभी हमें कोई सर्विस मिलेगी नहीं, तो सर्विस नहीं मिलेगी तो रिटर्न भी नहीं आएगा हमको। तो मॉनिटरी रिटर्न इज ऑलवेज अनसर्टन। तो स्टूडेंट्स, मैं इन सब पॉइंट्स को एक बार में सम अप कर देता हूँ कि इफ अ पर्सन इज प्रोफेशनल, इज हैविंग अ स्पेशलाइज्ड नॉलेज और स्किल होना जरूरी है। वो अपनी सर्विस प्रोवाइड करता है तो रिटर्न में लोगों से फीस चार्ज करता है। फीस लोगों के ऊपर, उसकी स्किल नॉलेज के ऊपर डिपेंड हो सकती है। उसका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव सर्विस रेंडर करने का, ये एकदम इंडिपेंडेंट एक्टिविटी ऑफ अर्निंग है, किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है। यस, इसका कोई भी प्रोडक्शन के साथ में रिलेशन नहीं है, ये अपना काम खुद करता है, ये सर्विस रिलेटेड चीजों में वर्क करता है। ये जो भी एसोसिएशन के साथ जुड़ा हुआ है उनके कोड ऑफ कंडक्ट को फॉलो करना है। एंड जो फीस इसको मिलने वाली है वो एकदम अनसर्टन है, नहीं बोल सकते कि पूरी फीस मिलेगी या आधी मिलेगी। ओके, सो ये हमारे कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ प्रोफेशन है। सो मूविंग टुवर्ड्स हमारे बिजनेस प्रोफेशन के अंदर सिर्फ ऑब्जेक्टिव आपका सर्विस रेंडर करने का है, बिजनेस के जैसा कोई भी यहाँ पे अलग तरह के ऑब्जेक्टिव्स नहीं होते। सो मूविंग टुवर्ड्स द नेक्स्ट लाइन, दैट इज योर एम्प्लॉयमेंट। द थर्ड टाइप्स ऑफ बिजनेस एक्टिविटी इज योर employment. Okay students, so we are moving towards the employment. The content over here is on the screen. What do you mean by employment? Employment means job. शुद्ध भाषा में बोलने जाऊं तो एम्प्लॉयमेंट मतलब मैं किसी के अंदर काम करता हूं। इट इज एन इकोनॉमिक एक्टिविटी परफॉर्म्ड इन रिटर्न फॉर अ फिक्स्ड सैलरी वेयर द वर्क इज असाइन्ड एज पर द कॉन्ट्रैक्ट। तो आप जिस बॉस के अंदर वर्क कर रहे हो वो बॉस आपको कोई ना कोई काम करने के लिए देगा और वो काम के रिटर्न में आपको एक फिक्स सैलरी, महीने की, साल की, जो कुछ भी है वैसा डिसाइड करेगा। या पूरे साल का पैकेज डिसाइड हो सकता है या फिर आप लोग का कोई भी एज एन पर मंथली कुछ चीज डिसाइड हो सकती है। तो एग्जांपल लिखा, टीचर टीचिंग इन स्कूल और अ गवर्नमेंट एम्प्लॉय, कोई भी है जो भी तरह के स्कूल्स में वर्क करते हैं उन लोग को इन रिटर्न में जो भी तरह की चीज डिसाइड कर दी जाती है, दैट इज नोन एज अ सैलरी। एंड द पर्सन हु इज वर्किंग अंडर सम बॉस, दैट पर्सन इज डूइंग व्हाट, that person is doing an employment, that person is doing a job। इसलिए बोला जाता है एम्प्लॉयमेंट को क्या बोल सकते हैं, एम्प्लॉयमेंट मतलब मैं किसी के अंदर जॉब कर रहा हूँ, ओके, और मुझे सैलरी चाहिए। सो हमारे यहाँ पे देखो पिक्चर है, यहाँ पर इतने सारे लोग अलग अलग चीजों में वर्क करते हैं। इट माइट बी द नर्स, द फर्स्ट वन, इट माइट बी द डॉक्टर इज वर्किंग अंडर सम डॉक्टर, इट माइट बी द टीचर, इट माइट बी एनी टाइप ऑफ मैनेजर, इट मे बी द शेफ, और इट मे बी एनी टाइप ऑफ फ्रीडम फाइटर्स या कोरोना वॉरियर्स। कोई भी तरह के लोग हैं, हर कोई किसी न किसी के अंदर अगर वर्क करता है तो दैट इज नोन एज
एम्प्लॉयमेंट। ओके, सो एम्प्लॉयमेंट तो हमने पढ़ लिया, एम्प्लॉयमेंट क्या होता है। अब हम पढ़ते हैं व्हाट आर द वेरियस कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट। सो हियर आर द वेरियस कैरेक्टरिस्टिक्स देयर ऑन द स्क्रीन। ये रहे हमारे कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट। तो फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है? फिक्स्ड सैलरी इज पेड एट अ फिक्स्ड इंटरवल इन द रिटर्न ऑफ फिजिकल और मेंटल वर्क। यस स्टूडेंट्स, अगर मैं एम्प्लॉयमेंट के अंदर हूं और मैं लोगों को, सपोज कर लो मैं टेक्सटाइल बिजनेस में हूं, तो मैं अपना फिजिकल सर्विस दे रहा हूं, सामान उठाता हूं, उधर से उधर रखता हूं, जो भी तरह की उनकी फोल्डिंग करता हूं, पैकिंग करता हूं, फिजिकल वर्क है। और मेंटल वर्क एज अ टीचर टीचिंग इन स्कूल, तो मेंटली लोगों को टीच करता है, लोगों को पढ़ा रहा है, स्टूडेंट्स को पढ़ा रहा है, तो अपना मेंटल वर्क दे रहा है। तो वेदर इट इज अ फिजिकल और मेंटल, उसके रिटर्न में वो एक फिक्स्ड इंटरवल के समय पे, दैट इज मंथली, कुछ ना कुछ चीज रिटर्न में मांगता है, दैट रिटर्न इज नोन एज फिक्स्ड सैलरी। तो सबसे फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट दैट अ फिक्स्ड सैलरी इज पेड एट अ फिक्स्ड इंटरवल इन रिटर्न ऑफ फिजिकल और मेंटल वर्क। सेकंड कैरेक्टरिस्टिक्स, certain other benefits are also available in addition to the salary। अगर आप बड़ी कंपनीज में वर्क करते हो तो आपको सैलरी के साथ में घर, बंगला, गाड़ी, चौकर, नौकर, चाकर, सब तरह की चीजें फ्री में मिलती है। इंश्योरेंस भी मिलता है, पेंशन भी मिलता है, मेडिकल आपका क्लेम भी मिलता है, अलग अलग तरह के बेनिफिट्स भी आपको मिलते हैं। तो इसलिए बोला गया है आपका सेकंड कैरेक्टरिस्टिक्स कि आप जब यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट करते हो तो एम्प्लॉयमेंट में आपको सैलरी के एडिशनल और अदर बेनिफिट्स भी मिलते हैं। अगर आप किसी के बंदों के ड्राइवर हो तो आपको बेनिफिट में क्या मिलता है? आपको उस गाड़ी को ड्राइविंग करने का मौका मिलता है, प्लस वो खाने का भी आप लोग को प्रोवाइड कर सकते हैं, एंड प्लस दिन के हिसाब से अलग से जो और खर्च होता है वो खर्च का भी आपको बेनिफिट दे सकते हैं। बोलो। ओके, सो मूविंग टुवर्ड्स द थर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट, दैट इज टू परफॉर्म द असाइन्ड वर्क एज पर द कॉन्ट्रैक्ट अंडर द कंट्रोल ऑफ द एम्प्लॉयर। तो आप लोग के यहाँ पर जो एम्प्लॉय होगा, उसके बॉस ने उसको जो भी वर्क दिया है वो वर्क आपको जैसा बोला है वैसा का वैसा आप लोग करोगे, और अंडर द कॉन्ट्रैक्ट कंट्रोल ऑफ द एम्प्लॉयर। कंट्रोल ऑफ द एम्प्लॉयर मतलब एम्प्लॉयर आपके ऊपर हर समय वॉच रखेगा। अगर आप कुछ चीज गलत कर रहे हो तो आपको उसके बारे में बताएगा, डांटेगा भी, समझाएगा भी, और काम कैसे फटाफट करना उसके बारे में भी गाइडेंस देगा। तो यहाँ पर जो भी बंदा एम्प्लॉयमेंट में होता है, इट ऑलवेज वर्क द assigned work as per the contract, which is always done under the control of your employer. Okay, fourth one, qualification, working hours, retirement benefits, benefit after retirement etc of the employees are predetermined। तो पहले से डिसाइड कर दिया जाता है कि अगर मैं किसी बंदे को एम्प्लॉयमेंट में ले रहा हूँ तो उसकी क्या क्वालिफिकेशन होती है, वो कितने घंटे तक काम करेगा, अगर वो रिटायर हो जाएगा तब क्या करना है, रिटायरमेंट होने के बाद में भी उसको कोई बेनिफिट देना है, इन सब के बारे में भी पहले से डिसाइड होता है। तो ये भी कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट है कि क्वालिफिकेशन, जो काम करना है उसके लिए हमें किस तरह के बंदे चाहिए, उन क्वालिफिकेशन पहले से डिसाइड होती है। आपको कितने घंटे काम करना है ये भी यहाँ पर पहले से डिसाइडेड होगा। रिटायर आप कब हो सकते हो, रिटायर होने के बाद में आपको कुछ बेनिफिट मिलेगा, इन सब के बारे में भी यहाँ पर डिसाइड होता है। दिस इज ऑल्सो one of the characteristics of your employment। Okay, fifth characteristics, employment is a dependent activity। yes students, बिजनेस के अंदर देखा है, बिजनेस तभी हो पाएगा जब आपके पास में गुड्स है, आप बेचोगे, खरीदोगे, सेल करोगे, सब कुछ करोगे। आपका प्रोफेशन आपने देखा, प्रोफेशन इज एन इंडिपेंडेंट एक्टिविटी, वो किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है। वेयरएज एम्प्लॉयमेंट इज अ डिपेंडेंट एक्टिविटी। डिपेंडेंट क्यों? अगर आप लोग जिस बिजनेस के अंदर वर्क कर रहे हो वो बिजनेस के अंदर प्रॉफिट होगा तभी वो काम पर आपको रखेंगे। अगर उस बिजनेस में सही से सब चीज नहीं चली तो आपको काम से निकाल भी सकते हैं। तो आपका एम्प्लॉयमेंट कोई ना कोई बिजनेस के ऊपर डिपेंडेंट है, इसलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, दिस इज अ डिपेंडेंट एक्टिविटी। ओके, सो मूविंग टुवर्ड्स द नेक्स्ट, द सिक्स्थ कैरेक्टरिस्टिक्स, both employer and employee are bound to follow the rules as per the contract। तो ऐसा नहीं है कि जो एम्प्लॉयमेंट जिसके अंदर वर्क कर रहा है, जो भी बंदा वर्क कर रहा है उसी के माथे के ऊपर सब कुछ आ गया हो। जो भी तरह के रूल्स एंड रेगुलेशंस है जो उसके ऊपर अप्लाई कर रहे हैं वो इक्वली एम्प्लॉयर के ऊपर, जो उसके काम पर रखा है उसके ऊपर भी डिपेंडेंट है। इसलिए एम्प्लॉयर कभी भी एम्प्लॉय को अचानक से नहीं निकाल सकता विदाउट एनी रीजन, और आप लोग का एम्प्लॉय भी एम्प्लॉय को ऐसे नहीं छोड़ सकता विदाउट फर्निशिंग एनी ड्यू पीरियड नोटिस कि मैं आपका बिजनेस छोड़ने वाला हूं या कुछ भी हो। पहले आपको नोटिस भी देना पड़ेगा, उतना नोटिस पीरियड भी फुलफिल करना है। इसलिए बोला गया एम्प्लॉयर एंड एम्प्लॉय दोनों को रूल्स एंड रेगुलेशन सही से फॉलो करना है। एंड सेवंथ वन, नो कैपिटल इन्वेस्टमेंट इज टू बी मेड बाय द एम्प्लॉय। सही बात है, आप तो एम्प्लॉय हो, आपका बिजनेस थोड़ी ना है, तो आपको किसी भी तरह का आप लोग को इन्वेस्टमेंट भी नहीं करना है। आप बस अपना वर्क कीजिए, वेदर फिजिकल और मेंटल वर्क, और रिटर्न में आपको आपकी सैलरी मिल जाएगी। आपको कोई भी तरह का रुपया इन्वेस्ट करने की जरूरत नहीं है।
तो इन शॉर्ट आपका ये जो कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट यही बोल रहे हैं कि फॉर पर्सन हु इज डूइंग द एम्प्लॉयमेंट उसे फिक्स सैलरी मिलती है, सैलरी के साथ साथ में उसको एडिशनल बेनिफिट्स भी मिलते हैं, उसको वही काम करना है जो उसके बॉस ने उसे असाइन किया वो काम करना पड़ेगा। असाइन करने से पहले बॉस क्वालिफिकेशन, वर्किंग आवर, रिटायरमेंट, बेनिफिट आफ्टर रिटायरमेंट सबके बारे में पहले से डिसाइड कर लेगा। एम्प्लॉयमेंट पूरी डिपेंडेंट एक्टिविटी क्योंकि वो आपके बिजनेस के ऊपर डिपेंडेंट है। यहाँ पर एम्प्लॉयर एंड एम्प्लॉय दोनों जन को जो भी तरह के रूल्स है दोनों जन को एक जैसे फॉलो करना पड़ेगा। और यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट के अंदर जो बंदा वर्क कर रहा है उसको कोई भी तरह का इन्वेस्टमेंट करने की जरूरत नहीं है। सो हम लोगों ने बिजनेस देख लिया, बिजनेस के कैरेक्टरिस्टिक्स एंड इकोनॉमिक एंड नॉन इकोनॉमिक देख लिया। हम लोगों ने प्रोफेशन देख लिया एंड प्रोफेशन के कैरेक्टरिस्टिक्स देख लिए। हम लोगों ने एम्प्लॉयमेंट देख लिया एंड एम्प्लॉयमेंट के कैरेक्टरिस्टिक्स। सो नाउ द टॉपिक इज what is the difference between business, profession and employment? And yes friends, the person who is side is me only, that is CA Yogesh Daga, so YouTube channel, the YouTuber. Okay, so moving towards the difference between this, it is there on the screen, the difference between business, profession and employment. So here the difference, the points, the basis are: the first thing, nature of work. So in the business, the work is related to the production of goods and services and selling those goods and services to the customer in exchange of money. Okay. तो बिजनेस के अंदर वर्क क्या होता है? गुड्स एंड सर्विस बनाइए और कस्टमर्स को सप्लाई कीजिए, यही होता है हमारा बिजनेस। प्रोफेशन के अंदर नेचर ऑफ वर्क क्या होता है? पर्सनल और बिजनेस सर्विस रेंडर कीजिए जिनको जरूरत है और इन रिटर्न में फीस चार्ज कीजिए। ओके। एंड एम्प्लॉयमेंट के अंदर नेचर ऑफ वर्क क्या होगा? परफॉर्मिंग द वर्क एज पर द रूल और कॉन्ट्रैक्ट, बॉस ने जैसा बोला आपको वो काम करना है। तो नेचर ऑफ वर्क का मतलब आता है आपको क्या काम करना है। बिजनेस के अंदर गुड्स बनाना है और बेचना है। प्रोफेशन के अंदर जिन्होंने आपसे सर्विस मांगी उनको सर्विस रेंडर करनी और फीस रिटर्न में चार्ज करना है। और एम्प्लॉयमेंट के अंदर जो भी तरह का वर्क आपके बॉस ने बोला वो वर्क आपको करके देना है। ओके। नेक्स्ट पॉइंट, क्वालिफिकेशन। नाउ बिजनेस के अंदर कोई क्वालिफिकेशन की जरूरत नहीं है, बिजनेस कोई भी कर सकता है। प्रोफेशन, यस, प्रोफेशन के अंदर तो जिस चीज का आप काम कर रहे हो उस चीज का क्वालिफिकेशन होना चाहिए। अगर मैं सीए रिलेटेड वर्क कर रहा हूँ तो मेरे पास सीए का नॉलेज होना चाहिए, ट्रेनिंग होना चाहिए, मैं उस चीज के अंदर एक्सपर्टाइज्ड होना जरूरी हूँ। और एम्प्लॉयमेंट के अंदर आपको जिस काम के लिए रखा वो काम आपको आना चाहिए। द क्वालिफिकेशन इज रिक्वायर्ड एज पर द नेचर ऑफ जॉब, जिस काम के लिए रखा वो काम आपको आना चाहिए, उतना ही क्वालिफिकेशन आपको चाहिए। ओके। नेक्स्ट वन इज द बेसिस पॉइंट इज द रिवॉर्ड और द रिटर्न। नाउ बिजनेस के पॉइंट ऑफ बात करूं तो बिजनेस के लिए रिवॉर्ड क्या होता है? प्रॉफिट। कुछ भी चीज एक्टिविटी कर रहा हूं सबसे मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? प्रॉफिट। प्रोफेशन कोई भी तरह की एक्टिविटी कर रहा है, जिन लोगों को सर्विस दे रहा है, रिटर्न में क्या चाहता है? सिर्फ फीस। तो रिटर्न इज कॉल्ड द फीस ओवर हियर, रिटर्न। एंड एम्प्लॉयमेंट में जो भी अपना एम्प्लॉयमेंट के अंदर जो लोगों को सर्विस दे रहा है उसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है? सैलरी और वेजेस मिलती रहे, तो उसका मेन ऑब्जेक्टिव यही चीज का होता है। Other points of difference are also there. The fourth one, that is the capital. Now आपको पता है अगर आप बिजनेस स्टार्ट करते हो तो बिजनेस स्टार्ट करने के लिए ह्यूज अमाउंट ऑफ कैपिटल चाहिए। सो इसलिए बिजनेस के अंदर लिखा है कैपिटल इज रिक्वायर एज पर द नेचर एंड टाइप ऑफ बिजनेस। छोटा बिजनेस कम कैपिटल, बड़ा बिजनेस ज्यादा कैपिटल। बट अगर प्रोफेशन हो तो प्रोफेशन के अंदर तो क्या, एक छोटा सा ऑफिस ले लूंगा, आजू बाजू कांच सब कुछ लगा दूंगा और चेयर टेबल कंप्यूटर सब कुछ चाहिए और बिजनेस स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर कैपिटल चाहिए, बट कितना चाहिए? लिमिटेड कैपिटल इज रिक्वायर्ड एट द टाइप ऑफ एस्टेब्लिशमेंट। ओके। एंड एम्प्लॉयमेंट, अभी हम लोगों ने देखा एम्प्लॉयमेंट में तो वो बंदा किसी के अंदर वर्क करता है और रिटर्न में सैलरी देता है, उसको कोई भी तरह की कैपिटल इन्वेस्टमेंट की नहीं पड़ी है, तो नो कैपिटल इज रिक्वायर्ड इन द employment. Okay, so moving towards the next is the risk. Now risk, if the business is there, business बड़ा होता है छोटा होता है, जितना ज्यादा बड़ा होगा उतना ज्यादा रिस्क भी होगा। तो हमेशा एक अनसर्टेनिटी रहती है कि प्रॉफिट होगा या नुकसान होगा उस बिजनेस के अंदर। तो देयर इज ऑलवेज एन अनसर्टेनिटी ऑफ रिस्क एंड रिटर्न इन द बिजनेस। वेयर इज इन प्रोफेशन में रिस्क क्या होगा? मैंने जिन लोगों को सर्विस दी है रिस्क बस उतना ही है, क्या वो मुझे अपनी फीस जो देना है वो पूरी प्रॉपरली फीस दे देंगे कि नहीं दे देंगे, यही रिस्क होता है यहाँ पर। और आप लोग एम्प्लॉयमेंट के अंदर एम्प्लॉयमेंट में कोई रिस्क नहीं होता क्योंकि वो जो भी वर्क करता है मंथली उसको उसकी सैलरी मिलती है। भले ही कोरोना आ जाए या कोई भी तरह का लॉकडाउन हो जाए या सुनामी हो जाए, मंथ की जो सैलरी है वो उसको मिलती रहेगी। तो यहाँ पे कोई भी तरह का रिस्क नहीं होता। नेक्स्ट वन है कोड ऑफ कंडक्ट। कोड ऑफ कंडक्ट मतलब रूल्स होता है। तो बिजनेस ने जैसे अपना जिस नाम से सेटअप किया है
तो बिजनेस एसोसिएशन का जो भी तरह का लीगल प्रोविजन है बस उसको वो सब चीजों को फॉलो करना है, तो उसको उतना ही रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो करना है। अगर मैं प्रोफेशन हूं तो प्रोफेशनल के अंदर जिसमें एसोसिएशन के साथ जुड़ा हुआ हूं, उन्होंने जो भी कोड ऑफ कंडक्ट बोले हुए, रूल्स एंड रेगुलेशंस बोले, मुझे उन सबको फॉलो करना पड़ेगा ताकि मैं उनके साथ चल सकूं। अगर मैं उनके अपोजिट गया तो मेरा लाइसेंस भी कैंसिल हो सकता है। तो मुझे कोड ऑफ कंडक्ट उन एसोसिएशन ने जो सेट किया वो फॉलो करना जरूरी है। एम्प्लॉयमेंट के अंदर आपके बॉस ने जो भी तरह के रूल्स स्पेसिफाइड किए वो रूल्स आपको फॉलो करना पड़ेगा। जैसे कि ऑफिस में काम करते समय सिगरेट स्मोकिंग नहीं कर सकते हो, अपने घर वालों से बात नहीं कर सकते हो, ज्यादा से ज्यादा टाइम आप काम में इन्वेस्ट करोगे, फोन पर पूरे टाइम नहीं लगे हुए रहोगे। तो जो भी बॉस ने डिसाइड किया वो चीज आपको फॉलो करनी पड़ेगी। तो कोड ऑफ कंडक्ट एम्प्लॉयमेंट के अंदर भी सिंपल होते हैं। एंड लास्ट डिफरेंस दैट इज द ट्रांसफर ऑफ ओनरशिप। नाउ अगर बिजनेस होगा तो आपके पापा जो बिजनेस कर रहे हैं, आपके पापा अगर नहीं रहे तो उसके बाद में आपके बेटे को भी बिजनेस ट्रांसफर हो सकता है। सो ट्रांसफर ऑफ ओनरशिप इज पॉसिबल इन द बिजनेस। बिजनेस एक से दूसरे को ट्रांसफर हो सकता है। एंड प्रोफेशन, प्रोफेशन के अंदर जिस बंदे के पास नॉलेज है बस नॉलेज तो उसी के पास है। क्या पता अगर मैं सीए हूं और मेरा जो भी बच्चा है अगर वो सीए नहीं होगा तो मैं उसको अपना प्रोफेशन ट्रांसफर नहीं कर सकता हूँ। सो ट्रांसफर ऑफ ओनरशिप इज नॉट डन, क्योंकि वो अगर सीए नहीं है तो मैं अपना सीए का वर्क उसको कैसे ट्रांसफर कर सकता हूँ। Okay, so transfer of ownership is not possible in profession, whereas in employment बॉस ने आपको रखा है, आपके घर वालों को नहीं रखा है। तो आपको अगर जॉब पे रखा है तो आप ऐसा नहीं बोल सकते कि आज मेरी जगह पर मेरा भाई आएगा काम करने के लिए। तो इसलिए यहाँ पर क्या है, नो टाइटल ऑफ ओनरशिप कैन बी ट्रांसफर। तो स्टूडेंट्स आज हम लोग यहाँ पर इसको एंड करते हैं। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम लोग बिजनेस रिस्क का टॉपिक लेकर आएंगे। तो टिल देन स्टे ट्यून्ड विद आवर चैनल एंड इफ यू लाइक डू शेयर एंड सब्सक्राइब विद योर फ्रेंड। Till then, thank you and have a nice day.